सो हमने ये किचन डोर इस तरह से डिज़ाइन किया है कि वो कम्प्लीटली एक ह्यूज पैनलिंग दिखाई दे। कि आपको ये कम्प्लीटली वॉल पैनलिंग दिखाई दे रहा है, बट वेट, दिस इज एक्चुअली अ किचन डोर। We have installed louvers on paneling as you can see. और यही नहीं, हमने मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड को भी हाइड किया है along the panel with the help of soft close channels as you can see. Hope you like the detail. जिससे ये कॉम्पैक्ट वॉल ह्यूज वॉल दिख सके।